तो नेतागंज हाँ बहना भाई मैं आप सबका स्वागत करता हूँ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री झारखण्ड के मुख्यमंत्री इनके खिलाफ जिस तरह की कार्रवाई भर सरकार ने की प्रजातंत्र भर और देश की संविधान पर एक जबरदस्त चोट है हमला है इस देश के प्रजातंत्र और संविधान को बचाना हो तो, तो इसके खिलाफ जो राजनैतिक शक्तियां आज भारतीय जनता भारती और उनके साथी को तो दिखा रहे हैं इस वजह से हम लोगों को सोचने का समय आ गया और सोचना हो आज केजरीवाल भर हमला हुआ उनको जेल में भेजा इससे पहले झारखंड के मुख्यमंत्री को इसे तरह से और इससे भले चाहे दिल्ली के हो चाहे महाराष्ट्र के हो चाहे पश्चिम बंगाल के हो कई राजनीतिक नेता चाहे एम एल ए हो या फार्लियामेंट का सदस्य हो उन्हें जेल में भेजने का काम ये सरकार ने किया ये एक्शन संविधान पर हमला है प्रजातंत्र हमला है और जब बाबा साहब अम्बेडकर जी ने जो संविधान हमें दिया इस पर हमला होता है प्रजातंत्र हमला होता है तो हर राजनीति की जिम्मेदारी है इसको बचाने के लिए मिलकर हम लोगों को कदम उठाना होगा ये कदम कैसे उठाएंगे भाई कोई ज्यादा बोलने के लिए खड़ा नहीं हुई आज देश में इलेक्शन की प्रक्रिया शुरू हुई इस इलेक्शन में जिस मतदाता केंद्र पर आप जाएंगे वहां एक बात हमेशा ध्यान में रहती है कि आपका वोट लाझ हो और उनका जो उनके साथीदार है इनके खिलाफ दीजिए उनका दिखित करिए और देश के सामने और गर रास्ते भर जाते हो तो इस देश की जनता किस तरह से कदम उठाती है इसका एक उदाहरण आप देख सकते हैं तो दीजिए इसलिए मैं कैसा हूँ और आपसे इजाजत देता हूँ जय हिंद जी का इंट्रोडक्शन क्या हिंदी